जी पोल्ट्री फार्म रे डे 27 मुझे आपको कही वेट करके देखे बोलिका बर्तमान कंटा नहीं आसी जीरो हो जाए कंटा बर्तमान आम 4टा पेंठी गोटे गंजा वेट करवा बर्तमान मुझे 5टा पकई ये देखिपे 4टा 1 2 3 4 4टा पेंठी से गोटे गंजा टोटाल वेट आस 7 किलो 400 7 किलो 400 एवरेज बॉडी वेट हूँ 1480 एवरेज आम 1450 भाया जन वेट आसीजे।